السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللہ تعالیٰ کے فضل اور کرم سے یہ درس مبارک مسجد الخلیل میں مدینۃ المنورہ میں ہو رہے ہیں بتاریخ 28 ماہ رجب 1434 میں ہو رہے ہیں. الحمدللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا حول ولا قوة الا بالله. اللہ تعالی سے سوال کرتا ہوں کہ ہمیں بیان کرنے کی توفیق دیں اور ہمیں اور آپ کو بھی سننے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. کیونکہ پیدا ہوا ہے عمل کرنے کے لیے تو وہ مقصد لازم حاصل ہونا چاہیے. الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا. وہ خالق ہے جس نے موت اور زندگی پیدا کیا ہے کائی کے لیے دیکھنا چاہتے ہیں تو کون ہے آپ میرے بندوں میں اچھے اچھے اعمال کریں اور صالح عمل اور قبول شدہ میرے پاس ہوئے. عمل تو سب کرتے ہیں بہت کرتے ہیں. کفار بھی عمل کرتے ہیں نصارہ بھی ہو آپ نے کنیسے میں وہ بھی عبادتیں کر رہے ہیں. ہر وہ لازم فطرت ہوتی ہے انسان لازم کسی نہ کسی چیز کا لازم عبادت کرتا رہے گا اور وہ عمل ہے ان کے لیے. وہ سمجھتے ہیں تم میں عمل کر رہا ہوں عبادت کر رہا ہوں لیکن اس سارے اعمال میں وہ عمل قبول شدہ ہے جو جس لیے اللہ تعالیٰ نے بتایا میرے عبادت کرو اس طرح کرو اور کسی میرے علاوہ کسی بھی مخلوق کی عبادت نہیں کرو. کس چیز کی نہیں آسمان کی نہ زمین کی نہ درختیں کی نہیں جانوروں کی نہیں بتوں ستوں کی کسی کی بھی نہیں کرو. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا. بتائیے میرا رسول تو خسارے پانے والے کون ہیں. الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. وہ بندے جو ہیں وہ اعمال بہت کر رہے ہیں لیکن ہے خسارے والے اعمال لیکن اس کے نظروں میں ہے تو یہ میں صحیح عمل کر رہا ہوں.
अल्लाह का बंदा आप तो अमल कर रहे हैं, लाजिम लाजिम कुरान और सुन्नत पर देखा है तो ये बराबर है उनके साथ अमल, या आपने मर्जी से कर रहे हैं बस। अगर मर्जी से कर रहे हैं अमल जो इबादतें कर रहे हैं, ये आपने मर्जी से कर रहे हैं, नहीं अल्लाह के बोलने के मुताबिक नहीं है, नहीं इनका मतलब ये अमल कबूल शुदा नहीं होगा, ये खसारे वाले अमल हो जाएंगे। आप देख रहे हैं सही लागिन सही नहीं है, नहीं क्योंकि आप इस आपने अमाल को मेरे किताब पर बिठाओ, इसके साथ मिलाओ, उन्हें मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो भेजा है उनके सुन्नत के मुताबिक देखो तो है, तो ये आपका अमल मेरे पास कबूल होगा, नहीं तो फिर मेरे पास ये आपके अमाल सारे ज़ाया हो जाए, फिर क्या फ़ायदा। وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا। फिर आए आपने सारे आ जाएंगे मेरे अदालत में हाजिरी देंगे तो देखेंगे तो आपके सारे अमल मिट गया, मिटाया गया सारा। جَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا। क्यों ये मिटाया गया? हाँ अफसोस में पड़ जाएगा नहीं बंदा, नहीं मेहनत किया, नहीं तकलीफ किया, और उनके नज़रों में तो ये इबादत थी, हज भी बहुत किए होंगे मिसाल तो, उम्रे भी बहुत किया होगा, नफलें भी बहुत पढ़े होंगे, पर तो पढ़ना है किसी हालत में, हर जो भी इस्लाम की दावा करते हैं उनके पर फर्ज तो लाजिम पढ़ना है किसी हालत में, ज़कात ये फ़र्ज़ हैं वो भी देना है किसी हालत में, रोज़े वगैरह जो फर्जी हैं वो भी पढ़ वो भी रोज़ा रखना है किसी हालत में, हज फर्जी अगर इस्तेआत हैं माली बदनी सब जो हैं तो हज भी फ़र्ज हैं वो भी करना पड़ेगा, नहीं तो ये खुद ही मर जाएगा या नसरानी होकर के मरेगा। लेकिन बकाया अमल जो हैं वो जिसमें वो तो नवाफिल हैं, वो नवाफिल जो हैं उनमें है मुश्किल, तकलीफ बहुत करते हैं, ये तो नवाफिल इजाफी हैं, यानी हिम्मत भी कर रहे हैं और नफलें ज़्यादा पढ़ रहे हैं, तिलावत भी कुरान की रात दिन भी कर रहे हैं मिसाल तौर, और खैर खैरात भी बहुत दे रहे हैं, लेकिन किताब और सुन्नत के मुताबिक नहीं है तो वो काम की इबादत नहीं है। अल्लाह ताला ने बता दिया ना सूरत अल-फुरकान में, وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا। क्यों मेरा रब मैंने तो बहुत मेहनतें की थी, आपको मैंने बताया था इस किताब में, महीनों का रसूल फकद अल्लाह, जो मेरे रसूल की बातें मान लिया उनके बोलने के मुताबिक किया तो वो समझो मेरे बोलने के मुताबिक किया, तो मैंने बता दिया था कुरान, वमा आताकुम अर-रसूल फखुज़ू वमा नहाकुम अन्हु फन्तहू, जो मेरा रसूल आपको बताए वो बोले ये कर लो वो करो, जिसे बताया तो ये नहीं करो, उनसे माना हो जाओ ममानत हो जाए नहीं करो, नहीं तो फिर मेरे रसूल की मुखालफत जो कर लेंगे तो उनके लिए मैं सजा तैयार करके रखी है। فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ। ख्याल करें वो बंदे जो मेरे रसूल की मुखालफत करते रहेंगे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोले ऐसा करो आप ऐसा करें, बोलते हैं नमाज जिस तरह मैं पढ़ रहा हूँ उस तरह पढ़ो, आप नमाज अपनी मर्जी की शक्ल में पढ़ रहे हैं, वो बोलते हैं ज़कात
शरीयत में इतना इतना है, आप दे रहे हैं नहीं भी दे रहे जकात, आपने मर्जी से दे रहे हैं। मुहिम जो भी इबादत है आपने मर्जी के मुताबिक करें, इनका मतलब आप हो गया मर्जी का बंदा। अरायत मन इत्तखज़ इलाहु हवा, देखो नहीं जिन्होंने आपने मर्जी को अल्लाह बना दिया, वो उन मर्जी के मुताबिक इबादतें कर रहे हैं और उसका मकसद ये है कि मैं तकवा हासिल करूं। और पहले भी तकवा के बारे में दर्श पहले जुम्मे में क्या था, तो उसमें से बकाया एक सफा है, वो भी आज उसका भी जिक्र किया जाएंगे। समारात अत्तकवा, तकवा कब हासिल होगी, तकवा कब इंसान हो जाएगा मुत्तकी, जब अल्लाह ताला के उनके रसूल के मुताबिक अमल होगा तो तकवा हासिल होगा, नहीं तो वो मुत्तकी नहीं होगा, नहीं फिर तकवा नहीं होनी फिर। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाहा व अतीउर रसूल वला तुबतिलू अमालकुम। ईमान वाले जिन्होंने ईमान से संख्या है, अल्लाह की बातें मानो, उनके बोलने के मुताबिक करते रहो आमाल, और उनके रसूल के बोलने के मुताबिक आमाल करते रहो, नहीं तो आपके आमाल हो जाएगा बातिल। काम आयत बोल रही है नहीं, कुरान में आयत नहीं है, आप बाहर के ले आए हैं। ये आयत किसी किताब में, इस किताब का नाम क्या है, कुरान करीम, और इसमें अंदर जो बातें हैं इस किसकी हैं, अल्लाह ताला की बातें, या किसी दूसरे की बातें हैं। बाहर लिखा है कुरान शरीफ और अंदर गया दिखाए अंदर वाला, ये बोलेगा पता नहीं ये किताब दूसरा, ये कुरान करीम है नहीं, ये अल्लाह के बातें या किसी दूसरे के बातें, तो फिर उसने बताया। या अय्युहल्लज़ीना आमनु अतीउल्लाह व अतीउर रसूल वला तुबतिलू अमालकुम, नहीं तो आपके अमाल बातिल हो जाएगा, फिर फायदा क्या हुआ उसमें, अमाल बातिल में क्या फायदा, मेहनत भी की भागा दौड़ा आया गया, हम बहुत रातें इबादतें कर रहे हैं, नफलें पढ़ रहे हैं, क्या बताएं बस, लेकिन बातिल हो गया नहीं। वाला तुबतिलू अमालकुम, अच्छा आपके अमाल बातिल हो जाए, और अमाल करने की वजह से मेरी तकवा हासिल होती है, तकवा के भी उनके लिए उनका समर जाहिर होना चाहिए, यानी दरख्त लगाए तो उनके लिए क्या होना है, बड़ी होगी दरख्त तो उसके समर बने तो हम खा ले, नहीं आम लगाए तो आम खाना चाहिए, अगर सेब की दरख्त लगाए तो सेब खाना चाहिए, सेब होना चाहिए, या बगैर फायदा क्या, उस दरख्त बड़ी तो ही आगे समर है नहीं, तो तकवा का नाम मिला कि तकवा के समरात की तरह देखने में आएगा उनके आमाल में, मुत्तकी हैं लेकिन हलक चलक जो है वो मुत्तकी की नहीं है, वो खुद देख रहे हैं आपने ना उसको, तो मैं मुत्तकी है और मुत्तकी में से मेरे उन लिस्ट में भी होगा, लेकिन आपके आमाल जो हैं अल्लाह का वो बंदा सारे अक्सर यहाँ सारे यहाँ सर अमल मुत्तकियों का तो अमल, ये नाम का मुत्तकी है, और अमल जो है उसमें दगाबाजी है, झूठ भी है, ये भी है, सब नहीं, ये नहीं होने समरात अत्तकवा। तनव अलजज़ा व तअद्दुद अल्लज़ात, जो मुआवज़ा होते हैं वो नमूने होते हैं, सब बराबर नहीं है, तकवा के समरात के लिए बराबर नहीं है, मुतनव्वा होते हैं, और लज्जतें जो होती हैं ईमान की वो भी नमूने होती हैं। قال تعالى إن للمتقين مفازا, मुत्तकियों के लिए कामयाबी है,
कौन सी कामयाबियां उनको कौन सी मिलती हैं? हदाइक वानाबा, हदाइक ये उधर उनको अल्लाह ताला इनका मुआवजा देगा, बगीचे वगैरह अंगूर वो मेवा सब उसमें मिलेगा, बगीचे होगा नहीं। इंसान की तमन्ना होती है तो हमें बगीचे इधर भी होंगे, ये दुनिया में है तो कितना भी बड़ा बगीचा होगा, कितना भी बेहतर होगा, लेकिन एक दिन छोड़ के चले जाए। हाँ, कितना भी बगीचा बहुत खूबसूरती बनाएगा, उसमें हर मेहनत करेगा, हर तकलीफ करके उसको बगीचा ऐसा बनाएगा जो आराम देखने के लिए बैठने के लिए, क्या बात, लेकिन एक दिन छोड़ के चले जाए। जब मौत आ जाएगा तो वो सारा छोड़ के चल जाए, ले नहीं जाएगा, लेकिन वो बगीचे जो हमेशा के लिए हैं आलतुल राज, उनको उस बगीचे को प्यार करो, अल्लाह के बंदा उनके लिए वो अमल करो अच्छे मकबूल, तो आपको ये उनका मुआवजा मिलेगा। إن للمتقين حدائق وأعنابا وكواعب أترابا سورة النبأ آية 31 و33 اور حوریں ملیں گی وہ جو آپ کچھ نہیں دیکھا ہے ابھی دنیا میں کیا ہے یہ جو دنیا میں جو مخلوقات ہیں نہیں اللہ نے پیدا کیا ہے یہ دنیا کے لیے پیدا کیا ہے شکلیں صورتیں और हुसन जो है वो ये नाम के हुसन है, हुसन असली उधर है, शक्लें जो सही हैं उधर बनेगी, अगर जिस्म वगैरह है वो सही जिस्म वो भी उधर बनेगा। अभी आप देखेंगे दुनिया में अगर इंसानों को देखा जाएगा एक के कोई जिस्म में से आप देखने में बोले क्या ये जिस्म है क्या, ये तो बहुत तकलीफ वाला जिस्म है, किसी को बीबी भी कबूल नहीं करेगी उस जिस्म को, या तो ऐसे बीबी आए जो देखेगा वो बस आप भी जिंदगी गुजार रहे लागे बीबी तो नहीं हो ना आपकी बीबी नहीं है नहीं। और बाहर जब जाते हैं तो देखते हैं ऐसे ऐसे भी औरतें मिलती हैं जो सुभान अल्लाह, ये तो दुनिया का फिर भी है दुनिया के लिए, लेकिन इंसान है नहीं तो देखेगा वो क्या बात, ये तो हूरे बनी हुई है कुछ नहीं, लागे शैतान की नजर में बोलेगा ये है भी सुभान अल्लाह, ऐसे भी बीबी आए जो उनसे इंसान को नफरत जात, ऐसे मर्द हैं बीबियां हैं उनको ताकत ख्वाहिश हैं अब मर्द में वो अब देख क्या है ये मर्द कौन सा है शक्ल है क्या बात, ये कोई इंसान तो यानी इतना हसन और खूबसूरत बनेगी, उम्र एक होगी 33 साल होगी लंबाई सब सिट्टू ने जरा दे अबून आजम 60 फुट होगा, पता नहीं फुट अबून आजम के जरा के मुताबिक यह जैसा मेरा है वो तो अल्लाह ही जानते हैं, और मर्द का बीबियां का उम्र भी 33 साल और शक्लें बन नया बनेगी सुभान अल्लाह, उसको नहर हया में दाखिल किया जाएगा जन्नत दाखिल होने के पहले, क्योंकि हिसाब किताब हो गया सफाई हो गई अभी काबिल हो गया जन्नत के अंदर दाखिल होने के लिए, जब जन्नत में दाखिल होने के लिए जा रहे हैं तो अभी उसको जो भी इस जिसमें तरकीब आती वो सारे को तब्दील करनी है, खैर की भी तरकीबात होती हैं और शर की भी तरकीबात होती हैं, तो उसी नहर नहर अल हया उनको बोला जाएगा, उसमें अंदर डाला जाएगा इंसान, फिर उधर से नया तरीके से बनेगा, जिस तरह कोई भी चीज़ ज़मीन में पोखने के लिए डालते हैं वो बसल मिसाल बकल या क्या होते हैं वो नया कैसे निकलते हैं ऐसा ताज़ा जदीद, ये भी उधर से नया होकर के निकलेगा, जन्नती शक्ल जन्नती उम्र जन्नती हुसन जन्नती अखलाक जन्नती आदाब जन्नती सब जन्नती जन्नत उसके अंदर होगा,
शरारती जो भी तरकीबात थी दुनिया के लिए और दुनिया के इम्तिहान के लिए, वो सारा खत्म हो गया। وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِلٍّ, उस सारा माल कम बोलते हैं सारा निकाल दे, अभी ये जन्नती बंदा बन रहे हैं। उधर की रहाइश दूसरी है नहीं, उधर शक्लें भी दूसरी हो जाएगी, अल्लाह अल्लाह, और हुस्न भी दूसरा। क्या हुस्न दुनिया में क्या है हुस्न, अगर हूर जो है उधर की हूरिये जो है नहीं, वो अगर आपने थूक डालेगी किसी समुद्र में तो सारा समुद्र मीठा हो जाएगा एक थूक से। थूक उड़ने में सही है बात, ये लग हाँ, थूक जो है थूका ये लफ्ज सही है उर्दू में, लाब मिसाल थूक है ना, अगर उसको ऐसा बोलते हैं नहीं, लाब नहीं, और लाब जो है वो नहीं निकाल करके फेंकेगी किसी समुद्र में। इधर समुद्र तो देखा है कितना बड़ा है, लंबा चौड़ा है, और नमकीन कितना होते हैं, नमकीन है या नहीं, कितनी बोरियां चाहिए शक्कर की जो मीठा होगा, इतना सोचो। ये समुद्र नमकीन है, इसको मीठा करना है तो ये कितनी बोरियां इसमें डाला जाएगा जब ये मीठा होगा दुनिया के लिहाज, हाँ 10 बोरियां, लाख बोरियां, 10 लाख बोरियां, सारे चक्कर जो बना रहे हैं लोग नहीं सारे डालेंगे सारे धरती वाले, फिर भी मीठा नहीं होगा। और हूरियां वो ऐसे हैं जो एक लाभ आपने मुंह की जो है वो थूक मारेगी उसमें अंदर तो मीठा हो जाएगा, हाँ, क्योंकि मुत्तकी बन गया ना ये इंसान, और अल्लाह के बातें माना और अल्लाह के और अल्लाह के रसूल की बातें माना और उनके बराबर चलता रहता था, अभी उसने ये उनकी समर बन गया है, अभी उनको ये मुआवजा देना है। बोला इन्ना लिल्मुत्तकीन मफाज़ा हदानिक वअनाब, ये जो भी बागीचे धरती में जो भी बागीचे बने हुए हैं कितने कितने, आप मेरे पास क्या है बागीचा, आप कभी कभी किसी दुनिया के शहंशाह के पास जाओ नहीं, किसी बादशाह के पास या सदर के पास जाओ नहीं किसी मुल्क में, तो देखेंगे बागीचा कैसे बना के बैठे हैं, गए तो नहीं गाम गरीब क्या जाए, उधर जाने भी नहीं दे लेकिन उनके पास है ना उनके चमचे ममचे तो जाते हैं ना अंदर आते जाते, हाँ उनके चमचे के पास भी बगीचे से हैं, क्योंकि जो भी अक्सर सदरात हैं आजकल दुनिया के वो सारे उनके पास चमचे भी हैं, उनके शक्ल में हैं, वो भी चमचे नहीं हुआ उनका तो काम भी नहीं चलता है, लाजिम चमचे होने चाहिए। और जिस तरह उनके पास बगीचा है उनको बगीचा नहीं बना देगा तो फिर ये मुश्तरक नहीं होगा चोरी में, हाँ वो चोरी नहीं करने देगा, ये निकालना उठना ये सदा सदर होने के लिए या वजीर होने के लिए कितना खर्चा करते हैं, गांव हर गांव तक खर्चा करते हैं, और ताजा तुझको फुरूस देना किधर से आते हैं फुरूस, करोड़ों को करोड़ों मिलियार के मिलियार खर्च कर, उनको पता है उधर और चीज बड़ी है उधर, हाँ ये सारा उधर से निकालेगा और किधर से निकाल, ये किधर से ले आए, ये क्योंकि उसका उसको कुर्सी चाहिए नहीं के लिए आओ, इंसानों को कवर करना उनको खिलाना पिलाना और टिकट देना ये करना सफर वगैरह आजाम सब आराम देगा, जब तक उसको सारे उसको इंतखाब मुंतखब हो जाए। लेकिन जिस बगीचे में बैठे हैं वो तो जा करके देखो नहीं, आप किसी मुल्क में जाएं बोलेंगे ये तो बहुत मुल्क गरीब है क्या है कुछ नहीं है, ये है भाई जान, लेकिन उसके बगीचे उसके बंगले में आप दाखिल होंगे उनके बंगला देखो उनके उनके जो बगीचे बनाए उसने और रौनक बनाई जिधर बैठता है क्या है, आप बोलेंगे ये तो बस। तो इस तरह ये कुछ नहीं दुनिया के बगीचे जितने भी होंगे नहीं, ये है आखरत के लिए, कितना भी बड़ा बंगला है नहीं ये जेल में बैठा है फिर भी, दुनिया सिजन अल मोमिन, ये मोमिन तो है ही नहीं,
अगर मोमिन होता तो वो उनके लिए दुनिया जो है उनके लिए जेल, वह जन्नतुल काफिर। ये जो बगीचे बना के बैठे नहीं, ये शक हो जाते तो उनमें से नहीं हुए, तो उधर जन्नत और जेल है, उधर इधर है जन्नत और जेल। मोमिनों को इधर जन्नत दिया गया है, दुनिया जो है वो जेल है उनके लिए, और काफर को जन्नत है, क्योंकि उधर जन्नत नहीं मिलेगी उनको। वो इधर मरेंगे, कब्र में जाएंगे, आजाब से आजाब, क़यामत के दिन भी आजाब, फिर आखिर जाएंगे उधर भी जेल में, सिजनल आखरा। और ये मोमिन जो है इसको धक्के मिल रहे हैं, बगीचा के देखा ही नहीं सर कभी उसमें, और तकलीफें काट रहे हैं, लेकिन है मुआहदात यहाँ बहुत धक्के खा रहे हैं, वो भी मुआहद नहीं, वो भी शिर्क में फंसे हुए, शिर्क से दूर हो रही है। तो उसको उधर कौन से किधर जाएं, आकर जन्नत के बगीचों में जा करके उधर राह ले, बगीचे बगीचे उधर के होंगे। ये क्या सारे धरती पे जो भी बगीचे हैं जन्नत के बिनस्बत कुछ नहीं है। बड़ा कितनी भी औरत हसीन है, हूर के मुताबिक कुछ नहीं है दुनिया की लागनी है औरत। यही औरत अगर जन्नती हो गई तो फिर ये उनकी सरदार बनेगी हूरों की। ये उससे हुस्न इनका रिवाज हुआ है 70 मरतबा उससे भी ज़्यादा होगी, क्योंकि पैदा हुई है और वो अम्बत हम नबात वो दरख्त के शक्ल में बनी हुई है, समझ में आ गया। और ये जो है ये इंसानियत की पैदाश हुए हैं, तो ये उधर जब जन्नत में जाएगी बीवी तो ये उससे भी 70 मरतबा हुस्न में भी ज़्यादा होगी हर चीज़ में। जब वो हूर जो है इससे 70 मरतबा कम है, वो लुआब डालेगी समुद्र में, समुद्र मीठा हो जाएगा, तो ये कैसा होगी, क्या सोच रहे आप इधर यार, क्या बात है। ये तो हूरों का नाम सुन सुन करके इसको भी सुकून आ गया, हूरे का बात है नहीं, हूर लाइन। लेकिन दुनिया वाली जो बीबी हैं तो उनको चाहिए तो अल्लाह की बात माने और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मान करके पर्दा मर्दा इस्तेमाल करती रहें और अल्लाह के खौफ हासिल करते रहें और अल्लाह के मखावत उनके अंदर होना चाहिए, जिस तरह मालिक अल मुल्क ने बताया कुरान शरीफ में किस तरह होना उनकी हालत चलत होनी चाहिए, उस तरह चलती रहेंगी, उस तरह हालत चलत होगी तो ये हो जाएगी जन्नती, फिर ये जन्नत भी ये उसको मकाम और ये मंजिल मिले। ओह क्या बात। लेकिन अल्लाह की बेफरमान हो चुकी, पर्दा उतार दिया, उन रसूल सासन की बात नहीं माना, उनकी मुता उनकी इतबा नहीं किया, मालिकम की बातें नहीं माना, कुरान को उल्टे हाथ में रख दिया, गुनाहों के समुद्र में फंस गई है, तरह जो गुनाह जो उसमें अंदर फंस गई, और चाहती तुम्हें वो राय से मिल चाहिए तो इधर मिलेगी, लाख उधर नहीं मिल सकती, इधर मुमकिन मिल सकती है, भाग दौड़ करेगी, शैतानगिरी बचे शरारत बनाएगी, करती रहेगी उनके जरिए कमाई गलत वाले के जरिए से, बगीचे बना सकती हैं, इधर राय सच्ची मिल सकती हैं, मज़े वगैरह मिल सकते हैं, लेकिन वो जन्नत वाला जो चीज़ है वो नहीं है। फिर आप बहुत हसरत में रहेंगे बीवी ये औरत, तो कोशिश करें तो ये समरात तकवा, तकवा की ये समरात हासिल करने तो ये चीजें मिल जाएगी। हदाइक वनाबा लगवा किबा, उधर कोई लघु बकवास से जन्नत में नहीं होगी। अल्फाज मज़े वाले अल्फाज, बातें अल्फाज वहाँ बातें मज़े वाली रहाइशें, क्या बात। इधर जो आए हैं सारे मुल्क छोड़ करके, आपने वतन छोड़ करके आ गए हैं सऊदी में, रहाइश इधर काई की लेकर आ रहे हैं, दो पैसे कमा ले और जा करके उधर दो फर्स्ट क्लास कमरे बना ले। जिंदगी तो गुजर गई, कमरे अगर बनाया दो, बनाया नहीं बनाया, बात वही है,
रहा तो नहीं उसमें, कितना रहा है? रहा है तो इधर बैठे हैं, जाओ देखो कंपनी में कैसे बैठे हैं, किस तरह उसकी रहाइश है। दो दो तीन तीन चार पाई एक दूसरे के पर उधर रहे हालत बस नहीं इधर नहीं उधर का, तो कोई ये बात करेंगे कम से कम उधर तो मिल जाए। समन्ताशर बका समरात अल-अखुवा قال تعالى, क्योंकि जो किसी के साथ मोहब्बत रखना और गहराई से दोस्ती रखना या गहराई से उनके पैरवी में फंस गया तो उधर वो उनके लिए क्या हो जाएगा, दुश्मन बन जाएगा। मौलाना साहब हैं, मुर्शिद साहब हैं, सारा दिन के पाँव पर गिरा हुआ है, सारा दिन के दबा रहे हैं उनको और उनकी बातें मार रहे हैं, अल्लाह को छोड़ दिया, रसूल की बातें छोड़ दिया, वो उनको उल्टे हाथ में रख दिया और आपने मर्जी का बंदा बन गया। उनके साथ बहुत मोहब्बत रख दिया, हुआ मीनसी मईदूलाहिबून का والذين آمنوا أشد حبا لله, ऐसे भी बंदे हैं किसी बंदे के साथ या किसी बुद्ध के साथ या सूरज के साथ या किसी के साथ उसने इतनी मोहब्बत रखी जिस तरह अल्लाह ताला के साथ होती है। ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله, उमूमन जो है वल्लज़ीना आमनू अशद्द हुब्बन लिल्लाह, ईमान वाले जो है सही सही ईमान वाले जो हैं वो उनकी मोहब्बत है तो है अल्लाह ताला के साथ। दूसरे को मोहब्बत दुनिया वाली मोहब्बत रखते हैं और उस्ताद हैं तो उनके एहतराम करना चाहिए, अगर उस्ताद है तो उनके खिदमत कर लो, उस्ताद है उनके आदाब कर लो, उस्ताद है तो उनके साथ अखलाक के साथ बात करते रहो, उस्ताद उस्ताद उस्ताद, लेकिन इस दर्जे तक नहीं पढ़ जाए जो उनकी ताज़ीम करते रहे। ताज़ीम सिवा सुबहान रब्बियल अज़ीम। अभी उनके बारे में अल-अखिल्लाउ यौमइज़िन बाज़ुहुम लिबाज़िन अदू, ये जो अल्लाह ताला के बराबर क्या और उनके साथ बहुत हुब रखी है, मोहब्बत पैदा की है दिल में अंदर और उनको बहुत चाहता है, पीर साहब मुर्शिद साहब पता नहीं क्या साहब, अगर कुरान हदीस के पर चल रहे तो फिर तो ये अच्छा पीर है या ये मुर्शिद साहब ये तो मकबूल है, लेकिन अगर आपने मर्जी से बातें बता रहे हैं इबादतें बता रहे हैं तो फिर तो ये अल्लाह का दुश्मन है। ये क्या हो जाएगा, अल्लाह ताला का क्या हो जाएगा, दुश्मन है इनको, जालिम बोला जाएगा। अभी क़यामत के दिन ये एक दूसरे के साथ उधर इनका बुग़्ज़ पैदा हो जाएगा, उधर आज वो दुश्मनी उधर पैदा हो जाएगी। इधर तो बहुत देखे कैसे गिर रहे हैं, सज्दे भी कर रहे हैं उनके, हैं या नहीं, करंट भी लगवा रहे हैं और बहुत इबादत में अपनी मर्जी के जरिए इबादतें करते रहते हैं, नहीं कुरान के मुताबिक नहीं सुन्नत के मुताबिक, इनका मतलब ये इनके साथ इसकी बहुत दिल मिल गई है और बहुत मोहब्बत पैदा हो गई है और दोस्ती भी हद से ज़्यादा हो गई है। अल-अखिल्ला यानी दोस्त, वत्तखज़ अल्लाहु इब्राहीम खलीला, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही बोला अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, लौ लत्तखज़नी अल्लाहु खलीला लत्तखज़्तु खलीला, हमें अल्लाह ताला ने हमें अपना दोस्त बना दिया, नहीं तो आपको आपकी दोस्ती को नहीं छोड़ते, लेकिन मैं एक तरफ का हो सकता हूँ, दोनों तरफ की दोस्ती नहीं हो सकती है, लेकिन वो दोस्ती जो आली दर्जे वाले वो तो अल्लाह के साथ
हालांकि अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो है वो कितना प्यारा है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, हाँ घर में इकट्ठे थे नहीं, कितनी उसने आपने जान को तकलीफ दिया और सांप नीचे से उसको तकलीफ दे रहा था, उनका ये दिल में अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ नहीं उठाने के लिए तो हमें बहुत नीचे से जहर दाखिल हो रहे हैं। लेकिन फिर वो उनको बोला मैं जो मेरी गहरी दोस्ती जो है वो अल्लाह के साथ है, आपके साथ दुनिया ही दोस्ती है। तो ये जो है कि इस आयत में अल्लाहु यौमइज़िन बअज़ुहुम लिबअज़िन अदु, वो दिन जो है यौमइज़िन काय को बोले क़यामत के दिन हुआ उधर ये एक दूसरे का दुश्मन हो जाएगा, दुश्मनी पैदा हो गई। यार कैसा ये आपका दुश्मन है, ये तो आपका मुर्शिद था उधर यार जनाब बराबर मुर्शिद था उधर, लेकिन अभी ये इसने तो मेरे बिगाड़ी का सबब बन गया है, अभी मेरा काम नहीं चलता है, ये तो अभी बड़ी अदालत में आ गया, फिर तो ये हालत देख रहे थे तो ये तो मेरा बड़ा दुश्मन ये, इसने तो मेरे बिगाड़ा, इसने तो मेरे यहाँ नहीं बिगाड़ा, इसने तो मैं इस दगाबाज में फंसाया है, इसने धोखा किया मेरे साथ, इसने उधर बातें बहुत हैं कुरान शरीफ में, लेकिन ये हालत तक पहुंच गया। अल आखिल्ला ये बातें कौन कर रही है, आयत है ना कुरान में, ये आयत है नी अल अखिल्ला सूरत ज़ुख़्रुफ़ आया रकम सब आओ सिक्सटीन 60 और 7 ये आयत का नंबर है। मालिक मुल्क बोल रहे हैं नहीं उनकी बात है नहीं मेरी तो नहीं नहीं अल अखिल्ला वो दिन ऐसा होगा एक दूसरे का दुश्मन बन जाएगा। ओ फिर ये पीराने का पीर और पीर पता नहीं मुर्शिद साहब ये साहब वो ये किधर गया, फिर किधर जाएगा ये तो उधर किस्सा खत्म हो गया ना। फिर इनका मतलब ये दुनिया के लिए 2 दिन के लिए था और क्या, फुलूस पैसा भी ले लिया और जनाब अंडे भी देसी ले लिया खा लिया और जनाब और घी भी देसी लेकर के देते थे उनको, आपने आपको महरूम करके अंडे देसी नहीं खाया उसको खिलाया, आपने ना उसको महरूम करके और घी देसी खाया ही नहीं उनके जाकर के सामने आदत दिया है या नहीं। शहद बोलो यार शहद ले आना कभी कभी आकर के वो मिक्स वाला ले आते मेरे से, ये क्या शहद है, हाँ बोला ये आप क्या बात ये तो मिक्स से शक्कर डाला हुआ है, एक में तो मेरे ख्याल में काले मिल्क देखा था मैंने, वो भी फेंक दिया, हमने बोला क्यों फेंके रखने दिया, मैं इसको उधर दर्श में इसको नमूना करके रखूंगा लागिन थे और उनके लिए शायद देसी असली उधर से ले आया कर लिया और मुर्गे भी असली उसको जो आपने ले तैयार किया था नहीं खिलाया और अच्छी तरह से वो साहब ये आपके लिए मैं मुर्गा ले आया हूँ माशाल्लाह करो, बकरे भी ले आ रहे हैं सब चीज उसके लिए मौलाना के साथ उसके हाजिरी में खड़ा हुआ है 24 घंटा, और आपका हुक्म साहब मौलाना आपका हुक्म तेरा हुक्म बचेगी आवर किसके तो बोलते किबला आपका हुक्म किबला भी बोलते हैं उनको, ये आपको पता है या नहीं, पता है माशाल्लाह जानते हैं नहीं किबला साहब इसे हाथ बांध रहे किबला था ये किबला है वो किबला भूल करके अल्लाह तआला का और इनको किबला बना दिया, किबला साहब आपका हुक्म चाहिए बस, अल्लाह का अल्लाह तआला को नहीं बोला अल्लाह आपका हुक्म ये आपको मकाम मौजूद है माना ही नहीं उसको छोड़ दिया, इनका किबला साहब का इसका काम और इसके बातें आगे कर रहे तो क्यामत के दिन ये भी क्या हो जाएगा उनके सामने दुश्मन हो जाएगा। फायदा क्या फायदा जिंदगी में, जब वो आपका दुश्मन बन रहे आप उसका दुश्मन बन गया वो तो खुद ही बोलेगा इतना
उधर जब आजाब देखेंगे अल्लाह ताला भी मुर्शिद अगर चाह रहे हैं तो खुद बेजारी बताएंगे, आपको मैं पहचानता नहीं हूँ, देखा ही नहीं था आपको, खोटू तो होगा किधर दे, झूठ उधर भी बोलेगा। हाँ ख्याल करो, ये जो मुर्शिद है नहीं, ये उधर भी झूठ बोलेंगे, अल्लाह ताला ने बताया उधर ही झूठ बोल। भाई आपको देखा, हाँ भाई आपको कितना दबाया था, फोटो निकलेगा अभी पता पड़ जाएगा, वहां फोटो बना हुआ था, फोटो को लगा हुआ था। अश्ताअ लियुरौ अमालहुम, बहुत बहुत अमल, बहुत शक्लें देखेंगे उधर, बड़े बड़े स्क्रीन लगेगी क्यामत वाली। सूरत ज़लज़ला है या नहीं वो भूल गए, मेरे ख्याल नहीं पढ़ते। हाँ فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ, खैर का जरा जरा देखेगा उसके लिए ना बड़ी लगेगी क्यामत वाली, इसकी पता नहीं कितने भूसे की होगी। वल्लाह وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ, अगर ये शरारत है नहीं, ये जो सुबह अल्लाह की बात, ये शरारत में शामिल है नहीं, शरारत वाले तला में शामिल होगा नहीं है, उसी समुद्र मिलेगा, इसमें तो नहीं मिलेगा। तो वो भी उधर फंस गया, और पीर साहब मुर्शिद साहब ने बोला मैं आपको पहचानता भी नहीं हूँ, मुर्शिद साहब ये जो आपके साथ मैंने कितनी मेहनत की और बहुत मेहनत से गीत देसी निकाला देसी गया, तो फैल साहब आप किधर हैं, हाँ है या नहीं है, हाँ शहद भी असली मिल रहे, बुजुर्ग साहब आप बुजुर्ग थे उधर, कितनी मखलूक आपके पीछे चलती थी, आपको 50-50 रुपए आप देते थे रोजाना, नहीं तो कम अज कम शहर में आपको एक हजार तो मैं दिया था, दिया गया नहीं, नहीं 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 किसने बोला, अभी फोटो लगेगा आप देखेंगे हम दे रहा था जब दे रहा था। हाँ सजदा भी किया और हाथ में 85 या 100 वाला भी लगा दिया था और सजदा भी कर दिया बरकतों के लिए, मेरे दुआई करना है, मैं दुआई क्या लगेगी इसकी दुआई, ये शैतान है, शैतान की दुआ क्या लगे। वो मालिक ने मालिक मुल्क ने बोला अला माहदीन कुमिया बनी आदम अल्लाह ताबुदु शैतान इन्नहु लकुम अदुम मुबीन, ये जाहिर जो आपका दुश्मन है, ख्याल कर रहा, ख्याल करना आदम का बच्चा, ख्याल करना आदम के औलाद, ख्याल करना इसकी पैरवी नहीं करना, ख्याल करना इसकी बातें नहीं बांधना, ख्याल करना सब बता दिए, लेकिन मैं गफलत में पड़ गया, शैतान की पैरवी में फंस गए उसके, और गुनाह इतने हो गए जो उस गुनाहों के समुद्र में अंदर फंस गया, बस अल्लाह माफी दे बस। الأخ قال تعالى الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين, अल्लाह ताला ने बताया मुत्तकी जो है वो एक दूसरे का दोस्त होगा, एक दूसरे का उधर वो दोस्ती उनकी कामयाबी, उनकी अगर मोहब्बत है आपस में लिल्लाह ताला अल्लाह ताला के लिए, वो उधर मिलेंगे एक दूसरे के साथ, हालांकि वो छिड़बुड़ हो जाएंगे, मिला मिलेगा भी नहीं, अगर मिलेगा तो यही जवाब उन्होंने दिया। तो 17 البصيره وسرعه الانتباه, देखो नहीं बसीरा उनको बोले जाते हैं, انها لا تعمل الابصار ولكن تعمل القلوب التي في الصدور, ये आंखें नाबीन नहीं है, वो अंदर जो दिल है नहीं उसमें आंखें हैं, वो नाबीन हो जाते हैं। वालेकुम सलाम। बसीरा वसुरात अल इंतिबा, इंसान जो है ना वो जिसके पास होशियारी है नहीं इस्लामी दिल में अंदर, वो मुत्तकी है तो वो जल्दी इस चीज़ को पहचान लेते हैं, और वो नाबीन है उनको पता भी नहीं है, ये जो उनके खिदमत कर रहे हैं ये अभी नाबीन है नहीं। हाँ إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا وإذا هم مبصرون, الله أكبر, كتني تعليمات هماله كم القرآن شاية سورة الأعراف آية 201
इन्नल्लज़ीना तक़व तक़वा हासिल करने वाले जो मुत्तकी हैं, इज़ा मस्सहुम ताइफ़ुम मिनश्शैतान, जब भी शैतान का कुछ अंगली लगा रहे नहीं, वो उसका ख्याल कर रहे हैं। وَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ, اللہ تعالیٰ دوسرے مقام میں بتایا نہیں, جبھی شیطان نزغ اس کو بولتے ہیں, ادھر لگا دیا کر آنکھ میں لگا دیا کر, ادھر خیال کرو کان میں لگا, ادھر یہ سنو چھوڑو ان کو اچھی باتیں کو, وہ اس کا کام کیا ہے انگلیاں لگانا ہے, یعنی ہوشیاری होशियार कर रहे हैं अल्लाह के बंदे को, इधर ये देखो ये गुनाह करो ये शैतान, लेकिन वो जो मुत्तकी आदमी है तो वो उसका काम क्या है, फ़ाइज़ा हुम मुबसिरून, होशियार हो जाते, शैतान आ गया उंगली लगाया, बोल आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान रजीम, जब बोला आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान रजीम तो बच गया शैतान, अल्लाह से पनाह मांग लिया फटाफट, या हमें पनाह दो, शैतान आ गया और अपना काम करना चाहते हैं हमें बचाओ, शैतान तो लगाना चाहिए, वो लगाना चाहते हैं हाँ उसका, वो उसने ठीका उठाया है तो, लेकिन ये बंदा जो होगा नहीं मुत्तकी होगा तो उसका ख्याल कर रहेगा, जब भी आ गया तो उसको सूरत अल आराफ आया मीते में अशरीन नजा मिनन्नार, आग से बचने के लिए, قال تعالى وسيجنبها الأتقى الذي يصلى النار الكبرى سورة الليل آية 17 وسيجنبها الأتقى متقي جو ہے دوزخ سے ہے اس کو الگ کیا جائے گا دور کیا جائے گا بچا ہوگا متقی ہوگا نہیں اللہ کے خوف کرنے والے میں سے ہوگا اس لسٹ والے میں سے ہوگا بچ گیا فضل ادھر یہ ہے آپ کا راستہ اور اس کو یہ راستہ ہے آپ ادھر یہ ادھر آپ کا دوست کھڑا ہے ادھر اس کے آپ اس کی باتیں مار رہے تھے نہیں اس کا اس کے تابع دار ہوئے تھے نہیں ادھر کھڑا ہے ادھر ہاں اور یہ اس کو کدھر کدھر دس دیا جائے گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیوا کے جھنڈے کے نیچے آسن کی یہ دعا مانگتے ہیں اللہم احشرنا فی زمرۃ الحبیب و تحت لوائہ یا اللہ میرا حشر کرو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لشکر میں اور اس کے جھنڈے کے نیچے تحت لوائہ لوا بولا جاتے ہیں ہاں جھنڈے کو جھنڈا جانتے ہیں نہیں ہاں جھنڈا صحیح ہے اردو میں ہاں ہاں سب بولتے ہیں نہیں ہاں کبھی کبھی کوئی الفاظ ہوتے ہیں میرے سے بتائیے آپ کیونکہ اردو میری تھوڑی بہت اتنا اتنا تو ادھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لشکر ہوگا وہ سورۃ زمر ہے نہیں وَسِيقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى جَهَنَّمَ زُمَرَا لشکر لشکر ادھر اس کو کھینچا جائے گا اور ادھر پہنچائیں گے وہ کافروں کی لسٹ ہیں یہ ہے نبی کریم مومنوں کی لسٹ یہ بھی لشکر ہے وہ بھی لشکر لشکر بنے گا الگ الگ بنے گا نہیں ہر جرم کا الگ بنے گا لشکر ہر جرم کا یہ شراب بنا دے اس کا لشکر الگ بنے گا یہ دغا بازی کا اس کا لشکر الگ بنے گا یہ چکر بہت لشکر زمر سورت نام بھی اس کا کیا ہے سورت زمر سمجھ میں آیا نا اور ادھر تو سورت تبارک میں فوج وہ تو جماعت ہیں مومن والے میں سے جماعت بنے گی دوزخ جا کر کے اور جیل سے نکلے گا ایک دن لگ وہ نکلنے کے قابل نہیں ہے وہ نکلے گا نہیں کافر نکلے گا جب دوزخ سے یا شیخ کیسا یا شیخ مالک الملک بتایا انہو من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنت و مأواہ النار وما للظالمین من انصار جو شرک کرتا ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ
शिर्क क्या है? यानी अल्लाह ताला के साथ किसी को मुशरक बनाना, तो ये भी अल्लाह का शरीक है। धरती भी इसने बनाई थी अल्लाह ताला के साथ, जमीन आसमान भी इसने बनाई थी अल्लाह ताला के साथ। हैं कोई मुशरक सर? हैं कोई इसने बया क्या है काम अल्लाह ताला के साथ? बंदे पैदा क्या है कोई हैं कोई? हैं कोई दावा करेगा तो अल्लाह ताला के साथ किसी ने आसमान बनाए हैं? हैं कोई? है कोई बोलने वाला भाई अल्लाह ताला के साथ ये जमीन उसने बनाई थी? है नहीं। तो इनके मतलब तो मुत्तकियों में और उसमें फर्क है या नहीं है? वाहद अशरीन हसन अलाकिबा, नहायत जो है वो इंसान कामयाबी किसकी होती है? काल का मुत्तकीन, सब्र करो। धरती में थोड़ी बहुत तकलीफ मिलेगी, तब तकलीफों के लिए तो पैदा किया है। और आपका जो दादा था या बाबा था आदम, उसने गलती की, उनके वजह आप इधर से निकल गए, धरती पर आपको भेजा गया। वो उनको बोलो उसने गलती की, उसके वजह से आप धरती के रहाश वाले हो गए। अभी इधर आप खुरूज आउदा हैं आपके पास, यहाँ तो खुरूज नहाई होगा। खुरूज नहाई वापस आएंगे तो दोजख में चले जाएं, खुरूज आउदा जन्नत में वापस आने वाले हैं। मुसाफिर हैं आप, कमाई के लिए कमाई करते रहो। लेना बोलो आपको मायू को महसन आमला, देखना चाहते कौन है अच्छे अच्छे अमाल करने वाले, और क्योंकि उनका मुआवजा देगा नहीं, घर बताया नहीं मुआवजा देना है। मुआवजा उतना मिलेगा मुझा 100 जन्नत में 100 मंजिल है, तो हमें मुआवजा मिलेगा जितनी मैंने तकवा की है और जितने उसमें सफाई है, जितने उसमें खुदू है खुशू है, आंसू हैं नहीं है, आंसू बगैर आंसू वाली इबादत है। आजकल तो आंसू तो खत्म हुआ है नहीं, इल्ला माशाल्लाह। है कोई आंसू हैं जनाब? नमाज में आंसू गिरते हैं कुछ या खत्म हो गया? अल्लाह जान दे बस। वो आंसू वाले जो हैं वो उनकी ज्यादा अल्लाह ताला के पास वैली है। नमाज भी पढ़ रहे हैं लाकिन आंसू आ रहे हैं अल्लाह के खौफ से, मंजिल बढ़ रही है। ये आंसू न करना इधर से हो रहे हैं, ये क्या करते हैं? ये आंसू आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बोला ये एक एक कतरा दोजख के आग को उसको ख़त्म करती है और जन्नत में दर्जे बढ़ाती है। क्योंकि मालिक देख रहे हैं मेरा बंदा मेरे सामने खड़ा हुआ है, मेरे हमें डर रहे हैं, उसके वजह से आंसू गिर रहे हैं, नहीं दुनिया की वजह से, मेरे वजह से इनके आंसू गिर रही है, तो उनके दर्जा बढ़ा दिया बुलंद कर दिया उधर। लेकिन अल्लाह माफी दे, हमारे आंसू ख़त्म हो गए हैं, वल्लाहु आलम क्या बताएं क्या करें। उनको कदर है ना, वामा कदर हक्का कदरी, अल्लाह ताला का जो कदर होना चाहिए वो कदर नहीं है नहीं हमारे पास, मुश्किल ये से ये वो उस कदर में कमी पड़ गई है, उसके वजह आंसू नहीं आ रहे हैं बस। तो जितना आंसू आएगा उतनी मंजिलें मिलेगी, 100 मंजिल हैं सामने जन्नत की। अल्लाह के बंदे ख्याल करो एक मंजिल क्यों नहीं होती, 100 मंजिल बनाए इसके वजह से। तो जितना अच्छा अमल आंसू वाला और खौफ वाला और मेरे से डरते रहते हैं, आप में किसी को किसी का हक है तो मुकम्मल देता है, आपने तरफ कम रखते हैं उनको पूरा देते हैं, मुकम्मल देते जाते हैं, जुल्म नहीं करता है किसी के साथ, ये मुत्तकीन को बोला जाएगा। अभी उनको मंजिलें भी वो मिलेगी, फिर वो भी देखा जाएगा उनके भी मंजिल होंगे, 50 वाली में होगा, 60 वाली में होगा, 70 वाली में होगा, 5 वाली मंजिल में होगा जितनी। लेकिन जन्नत में गया तो ये भी कमाई हो गई। अमन जो वल जन्नत वक़द फाज, जो आग से नहीं इसको बचा गया और जन्नत में दाखिल किया गया, तो ये समझो यही कामयाब हो गया।
आग में नहीं जाए। इन्नहु मन युश्रिक बिल्लाहि फकद हर्रमल्लाहु अलैहि जन्नत व मवाहुन नार व मा लिज़्ज़ालिमीन मिन अंसार। ये जालिम लोग हैं, इनका कोई नुसरत करने वाला नहीं मिलेगा, कोई बचाने वाला नहीं मिलेगा। या शेख ये पीर मुर्शिद मुर्शिद कौन, मुर्शिद पीर कौन, ये को एक हैं वो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो बचाते हैं बस। वो भी जब उनके आप ताबेदार होते रहेंगे, उनके पैरवी करते रहेंगे, वो गलतियाँ सलतियाँ होंगी, उनकी माफ़ी मांग लेगा मालिक अल मुल्क से। नहीं, उन्होंने आपके उनकी बेफरमानी कर रहे हैं, 24 घंटा उनके बातें ही नहीं मार रहे हैं, वो बोलते बैठा है, क्या मजाक ही बना रहे हैं आपको। उनकी बातें माना है, उसमें गलतियां हो गई तो वो माफ़ी ले लेगा आपके लिए, आपके लिए सिफारिश कर लेगा। लेकिन आप उनके उनकी पैरवी नहीं कर रहे, आप मुर्शिद साहब की पैरवी करें तो फिर कैसा वो आपकी सिफारिश करेगा। ये तो ख्याल करो नहीं। हाँ, तो अलमहिम हसन العاقبة قال تعالى فاصبروا ان العاقبة للمتقين سورة هود آية 50 1 کم 49 50 1 نمبر کم اور 22 نمبر الفوز بولاية اللہ بولتے ہیں یہ اللہ کا ولی ہے, बोलते हैं ये क्या है, अल्लाह के वली हैं। जनाब अल्लाह के वली तो होना चाहिए, ये तो हमारे से मतलूब हैं। ये दो लिस्ट बनती है, या तो अल्लाह का वली या तो शैतान का वली, तीसरा नहीं हो सकते। अल्लाहु वलीयुल लजीन आमनू युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन नूर। अल्लाह तआला उनका निगाहबान है जो अल्लाह की तक्वा करते हैं, उसको इस अंधेरे से निकाल करके और रोशनी में लगा देते हैं। और वल्लज़ीन कफरू औलियाउत तागूत युखरिजूनहुम मिनन्नूर इलज़्ज़ुलुमात, वो रोशनी से निकाल करके उधर फंसा रहे हैं गुनाहों के समुद्र में अंदर। तो ये भी एक ख्याल करना है, दो हैं, तीसरा नहीं हो सकते। अगर आप चाहते हैं तो मैं अल्लाह का वली हूँ, अल्लाह के औलिया जो हैं वो हैं डरते, ये अल्लाह से 5% डरते हैं, ये अल्लाह ताला से 10% डरते हैं, ये अल्लाह ताला के खौफ में से उसका 20, 40, 50 दर्जा जितना भी 50%, 20%, 60%, 70%, लेकिन है अल्लाह का वली। जब शैतान का वली बन जाएगा तो फिर तो शैतान का ही उनके विलायत में होगा। और क्या है, तो قال تعالى والله ولي المتقين। मुत्तकी कौन है, निगाहबान अल्लाह ताला। तो मुत्तकी हो जाओ तो अल्लाह ताला आपका निगाहबान हो जाएगा और इन मुश्किलात से बच जाएंगे, और शैतान के साथ जंग तो चलती रहती होगी। शैतान वो है बड़ा दुश्मन इंसान का इस धरती पर। दुश्मन के साथ क्या होता है, क्या होना चाहिए, लड़ाई होना चाहिए नहीं, या दुश्मन को छोड़ने जो करना है उनको कर ले। हाँ जनाब बताइए, आपके सामने दुश्मन खड़ा है तो उनके साथ आप लड़ते रहेंगे या उनको छोड़ेंगे तो आप मजा करते रहो, जो करना है करते रहो, क्या ख्याल है। लड़ाई होना चाहिए नहीं, हमें लड़ते हैं उसके साथ, शैतान के साथ लड़ते हैं या उनके साथ साथ दे रहे हैं। हाँ, ये जो शैतान जो है किसने पैदा किया इसको, शैतान जो अल्लाह ताला से डरता है। قال الشيطان للإنسان اكفر, शैतान उस बड़े आलम को
किस्सा तो है लंबा, बनी इसराइल में वो इबादत करता रहता था जबल में अंदर ऊपर दूर लोग से दूर, लेकिन वो नीचे धरती पर वो कोई बीवी थी और उनके भाई जो थे तीन भाई थे वो जा रहे हैं जंग में जिहाद करने के लिए, तो वो अकेली थी। अभी जैसे देखो कैसे फंसा रहे शैतान को मौलाना साहब को। तो उन्होंने आकर के मौलाना साहब को बोला, मौलाना साहब ये आप, मैं तो आप पड़ोसी मेरा और कोई नहीं, और इसके मेरे बहन जो है इनका ख्याल करते रहो कुछ तक। बोला ना ना नहीं, औरत कर कभी बस यानी निगाहबानी तो करो, पड़ोसी का ही किए वीरान है आप, मैं जा रहा हूँ जंग के लिए और जहाज के लिए और ये वो अल्लाह आलम सब। तो मौलाना साहब ने चलो ठीक देखा जाएगा, वो भी हसीन थी औरत। फिर उधर से आता हो दरवाजे गेट पर जो चीज़ देता था उधर रख करके चले जाते। फिर एक दिन वो रख गया तो उसने हाथ निकाल खींचने के लिए, तो ये तो बहुत हसीन है शैतान, अभी आके अपना काम करना शुरू किया, ये तो लगती है बहुत हसीन। इसके वजह ने अल्लाह ताला पर युद्नीन अलैहिन मिन जलाबीबिहिन ज़ालिका अदना अन युरफन वला युज़ीन। उसका अंगलिया ही नहीं देखने में आए, क्योंकि वो देखेगा दूसरा आशिक है ये बहुत सफ़ेद औरत हैं, क्या बात ये सब कोई। हाँ इधर से शुरू हो गया, इसने भी हाथ देखा उससे बाद में दूसरे दिन बाद में बात करने ओ हाँ आवाज़ भी बहुत बहुत प्यारा लगा। हाँ आज मैं इस तरह उसके साथ मिल दिया औरत के साथ, और उसने शैतान उनसे जनाब करा दिया। आला शैतान के जरिए फंस गया, फिर उससे बच्चा भी हो गया, फिर फंस गया ज़्यादा, अभी वो वापस नहीं आया। फिर वो शैतान ने मशवरा दिया, इसको बच्चे को कत्ल कर लो नहीं तो आप फंस जाएंगे। फिर बोला हाँ, बीवी को मरवाया हाँ हाँ। फिर वो उसको जब आए उनके भाई, बताइए मेरी बहन के, बोला वाला पता नहीं ये है वो है, किस्सा लंबा है लेकिन उसका मुख्तसर तौर बताते जा रहा हूँ। तो उसने बोला पता नहीं वो मर गई होगी, पता नहीं क्या हो गया था उसको, बीमार थी ये थी, उसने ख्वाब में देखा तो ये आपने ख्वाब का कातिल यही। उन्होंने जा करके उनके पर केस किया, केस आने के साथ साबित हो गया केस। अभी मौलाना साहब 500 साल बाद उसकी पारी में आकर शैतान बोला देखो अभी फांसी आ गई, बोला देखो अभी काफर बन जाओ मेरे आपकी जान छुड़ाऊंगा। इज़ क़ाला शैतानु लिल इंसानि कुफ़र फलम्मा कफ़र, जब काफर बोला हमें मेरी जान छुड़ाओ बस फांसी से, मैं काफर हूँ अल्लाह को नहीं मानता, आप कोई मानता। ولما كفر قال إني بريء منك, شیطان نے بولا میں آزاد ہوں آپ سے, ہاں آپ جو ہمیں پھنسا دیا اس باتوں میں کفر تک ابھی بولتے ہیں آپ آزاد ہیں. قال إني بريء منك کیوں, إني أخاف الله رب العالمين. शैतान ने ऐलान कर दिया तो मैं अल्लाह से डरता हूँ, और इंसान कितना बहुत आपने ज्ञान का दुश्मन बन गया है। शैतान ने ही जवाब दिया है सूरत अल-हाशर में या नहीं है, हैं या निकाल कर दिखाऊं, आप तो हफाज बैठे हैं सूरत अल-हाशर में है या नहीं। वाइज काल शैतान इंसान कुफर فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. ये शैतान ने इस दर्जे तक पहुँचा दिया मौलाना साहब को, तो हमें भी ख्याल करना पड़ेगा
ये शैतान साहब जो हैं ये किसी को नहीं छोड़ता है, सूरत हाशर में है, मौजूद है, हाँ मालूम हो गया नहीं। फकान आकिबतुमा अन्नहुमा फिन्नार खालिदैन वज़ालिका जज़ाउज़्ज़ालिमीन। दोनों दोजख में जाएगा, शैतान खान भी जाएगा, वो जो मौला साहब जो उसकी बातें माना और इस दर्जे तक पहुंच गया, दोनों को दोजखी दोजख में इनका यही नतीजा मिलेगा। मालूम होगा जनाब, तो शैतान क्या है, दुश्मन है ना इंसान का, हाँ ज़ाहरी दुश्मन है या नहीं, देखो फांसी तक पहुंचा दिया और कच्चा वायदा दिया, बोला मैं आपकी जान छुड़ाऊंगा, छुड़ाया तो नहीं, बजाय छुड़ाने के बजाय बोला मैं भी अल्लाह से डरता हूँ, इन्नी अखाफुल्लाह रब्बल आलमीन। तो आखिर दावाना अन अल्हम्दुलिल्लाह रब्बल आलमीन वसल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिही व सहबिही व बारिक वसल्लम। इंशाल्लाह अगले हफ्ते में मरातिब तक्वा, तक्वा के जो मरतबे होते हैं वो उसके बारे में किया जाएंगे इंशाल्लाह बयान, तो मुतवासिल हो जाए तक्वा के समरात और तक्वा के मरातिब। अल्लाह हमें हिदायत दे और जन्नती बनाए, दोजख से बचाए और दोजख के जो भी काम है उनसे भी बचाए, और अगर हमने सही बताया हो तो अल्लाह की तरफ से, अगर गलतियां हो गई मेरे दर्द में या क्या, तो मेरे तरफ से या शैतान के गलबे की वजह से अल्लाह से माफ़ी मांगते हैं। व आखिर दावाना अन अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिही व सहबिही व बारिक। जज़ाकुमुल्लाहु खैर।